तो दोस्तों पार्ट 1 में देखा होगा आपने कि हम पहुंच गए एक अबंडेंट प्लेन देखने, और यहाँ तो नो एंट्री का बोर्ड था, पर हम चुपके से साइड से निकल गए थे अंदर। वैसे तो एक छोटी सी ट्रेन भी थी, पर हमारा पूरा ध्यान एयरप्लेन पे ही था, और प्लेन तो पूरा खराब हो गया था। तभी एक साइड से आवाज आती है, कौन हो तुम लोग? तो ये अंकल से बात करके पता चलता है ये तो यहाँ के केयरटेकर है, और ये हमारे लिए प्लेन के दरवाजे खोल देते हैं। और जैसे ही हम एंट्री करते हैं हम तो हैरान हो जाते हैं, क्योंकि प्लेन की कंडीशन तो अंदर से काफी अच्छी होती है, पर कुछ कुछ चीजें काफी खराब हो गई होती है। और फाइनली जब केबिन में एंट्री करता हूँ तो हालत कुछ अच्छी नहीं होती। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।